हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्टेनो क्लासेस 1111। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली नए वीडियोस और डिक्टेशन, साथ ही अब आपको टाइपिंग भी सीखने को यहाँ पर मिलेगी ताकि आप घर बैठे आसानी से टाइपिंग सीख सकें। आज मैं आपको टाइपिंग सिखाने से पहले कीबोर्ड का इंट्रोडक्शन दूँगी कि कीबोर्ड में कौन सी इम्पोर्टेंट की है, कौन सी की का यूज़ किस लिए होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम होम रो से स्टार्ट करते हैं। होम रो, हाथ रखने का प्रोसेस होम रो से ही सिखाया जाता है। इस लाइन को हम होम रो इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमारी उंगली यहीं पे ही रखी जाती है और उंगली कहीं भी जाने के बाद वापस अपने ही जगह पर आ जाती है, इसलिए इसको होम रो कहते हैं। यानी कि उंगली हमारी ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी जाएगी, उंगली हमारी वापस इसी लाइन पर ही आएगी, इसीलिए इसको होम रो कहते हैं। क्लियर? ऊपर वाली लाइन को हम अपर रो कहते हैं और नीचे वाली लाइन को हम लोअर रो कहते हैं। नीचे लाइन है इसलिए लोअर रो है, ऊपर वाली लाइन को अपर रो, और सब जगह से उंगली घूम के वापस जब अपने घर पर ही आती है तो उसको होम रो कहते हैं। क्लियर? ये टैब है, पैराग्राफ चेंज करने के लिए टैब का यूज़ होता है। कैप्स लॉक ऑन करने से इंग्लिश पर कैपिटल लेटर आते हैं। ठीक है, और शिफ्ट का यूज़ हम कैपिटल लेटर लाने के लिए और हिंदी टाइपिंग में दूसरे अक्षर लाने के लिए हम शिफ्ट का यूज़ करते हैं। ऑल्ट हमारे शॉर्ट की के लिए यूज़ होता है, और ये जो ऊपर जहाँ पे नंबर लिखे हुए हैं इसको नंबर रो कहते हैं। इसको स्पेस बार कहते हैं, यानी कि कोई भी अक्षर टाइप करने के बाद स्पेस के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। क्लियर? और ये जो की है इंटर, इससे नेक्स्ट लाइन लाने के लिए हम इंटर प्रेस करते हैं। ये हमारा बैक स्पेस है। ठीक है, कोई भी अक्षर डिलीट करने के लिए हम बैक स्पेस का यूज़ करते हैं। ये छोटा सा बैक स्पेस है। क्लियर? और ये जो आप नंबर्स की देख रहे हैं इसका यूज़ शॉर्ट की के लिए किया जाता है। ऑल्ट के साथ में इस नंबर की का यूज़ किया जाता है और इन नंबरों का भी यूज़ किया जाता है। साथ ही हिंदी टाइपिंग में दूसरे अक्षर लाने के लिए इन नंबर्स की का यूज़ किया जाता है। क्लियर? यानी कि इसका यूज़ नंबर के लिए भी, और हिंदी में टाइपिंग कर रहे हैं तो दूसरा अक्षर जो हिंदी में आते हैं वो इनके अंदर छुपे हुए होते हैं, तो इसका यूज़ हम इस शिफ्ट के साथ में करते हैं। क्लियर? तो आज का इंट्रोडक्शन कीबोर्ड का कंप्लीट हुआ। आपको इंट्रोडक्शन कीबोर्ड का कैसा लगा कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। अगर कुछ ना समझ में आया हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक यू, और प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। आपको मैं मंगल इनस्क्रिप्ट टाइपिंग सिखाऊंगी। हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।